الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. یہ سورہ جن مکی ہے، 28 آیات اور 2 رکوع ہے، نزول میں 40 ہے اور موجودہ ترتیب میں 72 ہے. اللہ کے ایک خاص مخلوق جو مکلف ہے عباد کے اور فروع اور اصول کے، جس کو جنات کہتے ہیں، وہ ایسی حقیقت مسلمہ ہے جیسے انسانیت. اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس تذکرے اس صورت میں کیے. اصل میں جنات ایک غیبی مخلوق ہے جو جسم لطیف رکھتے اور وہ آنن فانن کہیں سے کہیں پہنچ سکتے ہیں. جو جسم ثقیف کے لیے رکاوٹ ہے وہ جسم لطیف کے لیے نہیں ہوتی. پھر یہ کہ یہ لوگ آتے جاتے تھے آسمانوں پہ، وہاں کے احوال معلوم کرتے تھے. عیسیٰ مسیح کے تشریف لے جانے کی کچھ دیر بعد ان کا اوپر جانا بند ہو گیا. یہ فکر مند ہو گئے کہ ضرور کوئی واقعہ رونما ہونے والا ہے، چنانچہ یہ مختلف علاقوں میں پھیل گئے. ایک نے ایک دن پیغمبر مرسل صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو لے کے آگے واس کے لیے جا رہے تھے. راستے میں وادی نخلا ایک جگہ ہے، وہاں فجر پڑھانے لگے اور یہ کچھ جنات جو نصیبین کے رہنے والے تھے وہاں پہنچ گئے اور انہوں نے قرآن سنا. سننے کے بعد کہا کہ یہی کتاب آ رہی تھی، یہ نبی آخر الزمان ہے اور اس لیے ہمارے جانے کو بند کر دیا گیا. باقی جن اور انس میں تکلیف کا مادہ تو مشترک ہے کہ احکام الہیہ کے دونوں پابند ہیں. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، لیکن جنوں کو کچھ سروکار دیا گیا ہے، جیسے وہ ہم کو نظر نہیں آتے اور ہم ان کو نظر آتے ہیں. انہو یراکم و قبیلو من حیث لا ترونہم. جن انسانی خون میں بھی اثر کرتا ہے. ان الشیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم، رواہ البخاری. جن یتشکل باشکال مختلفہ، اچھی شکلیں مشکل سے اختیار کرتا ہے، بری جلدی اختیار کرتا ہے. مثلا گدا بننے میں آسانی ہے، گھوڑا بننے میں مشکلات ہیں. موذی بر ضرر ہے، کیونکہ والجان خلقنا من قبل من نار السموم، آگ کے گرم شعلے سے پیدا ہے، تو مزاج میں تنگ کرنا، اذیت پہنچانا، پریشان کرنا زیادہ ہے. امام اعظم ابو حنیفہ نے ان سے استمتاع اور نکاح وغیرہ منع فرمایا ہے. والمسألة طویلة الذیل فی محلها قد تکلم علیہا شیخ شاہ عبدالعزیز فی تفسیری فضل عزیز ذیل عزیز سورہ وقد تکلم قبل ذلك کلام مشبع شیخ قاضی بدر الدین الشبلی الحنفی فی کتابی احکام المرجان فی غرائب الاخبار و احکام الجان. قال امام الاثر الشیخ انور شاہ الکشمیری ما رأیت اوسع علما و ابلغ اطلاعا من بدر الدین الشبلی الذي صنف احکام المرجان. قل اوحی الیہ، آپ فرمائیے وحی ہو گئی ہے مجھے، انہ استمع نفر من الجن، کہ کان لگا کے سننے لگا ہے گروہ جنات کا. فقالو، پس کہنے لگے، انا سمعنا قرآنا عجبا، ہم نے سنا قرآن عجیب. عجیب مانا تاثیر والا، عجیب طاقتور، عجیب انقلابی، عجیب مانا غریب کہ نہیں ہے. یہدی الرشد، جو دعوت دیتا ہے رشد و پیمان کی طرف. فآمنا بھی، بس ایمان لے آئے ہم اس پر.
वलन नुशरिक बिरब्बिना अहदा, और हरगिज़ शरीक नहीं ठहराएंगे रब के साथ किसी को। पहले ही पैगाम सुना, तलावत नमाज में सुनी और इस कदर नतीजा आगाज किया, कुरान करीब इस कदर इनकलाबी है, इस कदर ताकतवर है। وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا, बेशक शान बुलंद रब की। मत तख़ज़ सवाहिबतन वला वलदा, न इख्तियार किए बीवी न औलाद, न नियाज़त बविलादत, न बफ़रज़िंद तु हाजत, अहदुन लैस कमिसली, समदुन लैस कफ़ज़ली। وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيُّنَا عَلَى اللَّهِ شَتَتًا, और बेशक कहता था एक अहमक हमारा अल्लाह के बारे में भी जुल्म ज़्यादती, यानी एक अहमक आदमी जो दीन से मालूमात न रखता हो और अखबार आलम से भी बेखबर हो और अक्ल शोर भी ताब न हो, वो क्या बात करेगा, जो करेगा गलत करेगा। इमाम मुजाहिद से मनकूल है, ये सफ़ी अल्लाह जो गलत बातें सिखाता है, ये शैतान मुराद है। وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا, और बेशक हम गुमान करते थे कि नहीं बोलेंगे अक्सर इंसान और जिन्नात अल्लाह पर झूठ। وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ, और बेशक थे कुछ लोग इंसानों में से, يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ, जो पनाह मांगते थे जिन्नी मर्दों से। فَزَادُوهُمْ رَهَقًا, यूँ बढ़ा देते उनके और खरमस्ती। बाद लोगों का ये ख्याल है कि वही गुलशन इकबाल फलां जिन के हवाले है, और लांडी से लेकर कायदाबाद तक फलां जिन के हल्के में है, तो वो पहुँच के कहते हैं मैं तुम्हारे तसरुफ में आ रहा हूँ, आप मेरी हिफाजत करें। कुरान पाक कहते हैं ये बदमाशों का, खरमस्तों का बेहुदा की दाग। وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا, बेशक ये गुमान करते हैं, कमा ظننتم, जैसे तुम्हें गुमान था, अल्लन यबअथ اللّٰهُ أَحَدًا, कि हरगिज़ नहीं भेजेगा अल्लाह किसी को रसूल बनाकर। जब ये अकीदा आया नहीं था कि नबूवत ख़त्म है, तो ऐसा अकीदा कुफ्र था, लेकिन जब ये अकीदा आ गया है कि नबूवत पर मुहम्मद बांधे तमाम शोर और निश्तफ़ल मुहम्मद अम्बिया, तो अब इजराए नबूवत का कौल करना कुफ्र है। तफसीलात के लिए शान वर्षा की किताब खातम नबीयीन और मुफ्ती शफी की किताब खातम नबूवत कामिल बुलाया। हम छूते आसमान, फौजद ना हाँ मुलियत हरसन शदीद व शोबा, हम पाते उसको कि भरा हुआ है चौकीदारों से, सख्त मिजाज और शोलों से। हम जो आसमान को देखते हैं तो आसमान में हर जगह आग रखी हुई है, बड़े अंगारे सरवट के, हम हैरान है। जन्नत कहते हैं कि ये क्या मामला हो रहा है। वान्ना कुन्ना नकौज़ मिन्हा मकायद लिस्समअ, और बेशक हम बैठते थे इनमें बातें सुनने की जगह थी। कर्ण एक ने अपने मोर्चा बनाया था। फमय इस्तमेल आन, बस जो आज सुनने लगे, यजिद लहू शिहाबर रसदा, पाएगा अपने लिए अंगारा तैयार, शहाब अंगारा रसदा तैयार। अल्लाह ताला ने ऐसा इंतज़ाम किया कि नबी आखिर जमान मबूस हो रहे हैं, वही मुहम्मदी आ रही है, कुरान मजीद आसमान और ज़मीन के शयातीन सब को दरमियान से निकाल रहे हैं। वाना ला नदरी, जिन्नात कहते हैं हम नहीं जानते, अशर उरी ज़मीन फिलर दे, कि किसी बुराई का इरादा किया गया अहले ज़मीन के बारे में। हम अरादा बहम रब उम्रा शदा, या इरादा किया इनके लिए रब ने बेहतरी का। मालूम हुआ कि जिन और इंस भी शर और खैर से वाकिफ नहीं है, तो खैर और शर से वाकिफ कौन है, अल्लाह बुजुर्ग को बरतर। वाना मिन्ना सालिहून, और बेशक हम में बात नेक लोग है, और मिन्ना दून दाले, कुछ ऐसे ही कमज़ोर। कुन्ना त्वराए का क़िददा, हम मुख्तलिफ ढब और ढंग के थे। तराए तरीक की जमाए तरीक से मुरा रास्ता, और क़िदद जमाए कदीद की, कदीद मर तराशीदा। कदीम ज़माने में कुर्बानी का गोश्त लंबा लंबा काट के नमक लगा के झाड़ देते थे,
धूप में सूखने के बाद महीनों खाया जाता था, उसको कदीद कहते थे। फारसी में कहते हैं तराशीद है और पश्त में कहते तरशे। वानना जनन्ना, और हम गुमान करते थे अल्लाह नौजद अल्लाह फिल अर्दी कि हम बेबस नहीं कर सकते अल्लाह को रोए ज़मीन में। वला नौजदहू हरबा, और ना बेबस कर सकते हैं भाग कर हम किसी भी तदबीर हयल से। खुदावंद ताला के फैसलों के लिए रुकावट नहीं बन सकते। खुदावंद ताला अपने तमाम उमूर है, वल्लाहु ग़ालिबुन अला अम्री, उसके सामने कोई रुकावट नहीं है। वाना लम्मा समय होता आमन्ना भी, और जब हमने हिदायत की बातें सुनी हम तो ईमान ले आए उस पर। ये नसीबैन के जिन थे वादी नखला में पहुंचे थे और पैगंबर ने वहां पर तिलावत फरमाई थी। फई उमिन भी, पर जो कोई ईमान लाए रब पर फला खाफ बख्सम वला रहका, बस वो ना डरे नुकसान से और न ज्यादती से। इंसान के साथ दो खौफ होते हैं, एक तो ये कि एक काम मैंने नहीं किया मेरे दिल में डाले फला या खाफ व बख्सा, यानी एक अमल मैंने किया है अजर नहीं मिल रहा है ये बख्स है, और एक ये कि मैंने जुर्म किया ही नहीं है मेरी तरह मंसूब रहा ये राहक है। वाना मिन्नसुल मुस्लिमून व मिन्नदुल कासितून, और बेशक हम में मुसलमान भी है और जालिम भी। कासित कासत माना ज़लमा, और अगर ये मुतादी हो जाए आक सता अपने ऐसा छोड़ के देना तो इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन। तरादुफ जो अरबी का बड़ा इलम है वो इस मकसद के लिए है। इब्न मंजूर लिसानुल अरब ने इस पर लिखा है, और बेशक हम में मुसलमान भी है और कुछ ऐसे भी जो बेइंसाफ है, फमन असलमा, पस जो कोई इस्लाम लाया, फौलाया का तहर्रा और रशदा, पस इन लोगों ने सोच लिया है हिदायत की बात। बड़ी सोच समझ ये है कि आदमी रास्ते इख्तियार करे ढंग का, यही तो आप कहते हैं जनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना नाम ताले। फिर आपको क्या ज़रूरत है गैरुल मग़दूब अलैहिम वलद्दालीन के साथ में जाने का। वामल कासितून, और वो जो ज़ालिम है, फ़कानू ल जहन्नम हातबा, बेशक वो दोज़ख के ही ईंधन बनेंगे, अब दोज़ख खशाक जुड़ेगी। वाल्लव इस्तकाम वलत तरीका, और अगर वो नेक रास्ते पर जम के रहे, नेक रास्ते मुराद तौहीद का रास्ता है, सुन्नत का रास्ता है, कुरान का रास्ता है। लास्कना उमान गदका, हम पिला देंगे उनको पानी बढ़ बढ़ कर, गदक के माने मोटा मोटा पानी, तसल्ली हो जाती है ना, पगटो गटो वो फी, ताकि आजमाया इनको हमें भी, और जो मुँह मोड़े याद इलाही से ये सलूक हो अजाब अनसादा, चला देगा उसको अजाब चढ़ते में। जो खुदा ताला का जिक्र याद कुरान सुन्नत हदीस तौहीद ईमान इस्लाम के रास्तों से हटेगा वो आसानियाँ नहीं पाएगा, मुश्किलात पाएगा। ये सलूक हो अजाब अनसादा, उसको चला देगा ऐसे अजाब के रास्तों पे जो बढ़ते चढ़ते रहेंगे, यानी दिन ब दिन परेशानियाँ, गम, मस्कनत, ख्वारी, जिल्लत, बेइज्जती बढ़ती जाएगी। आज़न अल्लाह मिन्हा व इय्याकुम। वान्नल मसाजिद लिल्लाह, और बेशक मस्जिद अल्लाह की है। उलमा ने इस्तदलाल किया है कि बादशाह के तमकीन में मस्जिद नहीं आएगी। ऐसा हो सकता है कि बादशाह की बादशाहत मस्जिद में नाफिद न हो। और जो तमकीन फुकहा ने मान ली है वो बराए हिफाजत है, बराए तामीर है, बराए तकसीन है, बराए सहूलत है। ये भी आयत से पता चलता है कि अल्लाह से मांगने की बेहतरीन जगह मस्जिद है। मसाजिद तो तीन बड़ी है, काबतुल्ला, मस्जिद नबवी, अक्सा।
बाकी कुल आलम के मसाजिद वहाँ मुतवज्जे हैं। बेशक अल्लाह की मस्जिदें हैं, फला तदु महल्ला यहदा, बस न पुकारे अल्लाह के होते हुए किसी और को। अगर इबादत करनी है तो मस्जिद जाओ, अगर आवाज़ देनी है तो खुदा को दे दो, तो न कहीं और जाना है और न किसी और को पुकारना है। इस मकसद के लिए इस्लाम में मस्जिद बनी है। मस्जिद मर्सी अख्वाहें के नमाजी न रहे, यानि वो साहिब औसाफ हिजाजी न रहे, और रह गई रस्म अदा रूह बिलाली न रही, और फलसफा रह गया तलकीन गजाली न रही, और वाइज कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही, बरक तबई न रही, शोला मकाली न रही, और मस्जिद मर्सी अख्वाहें के नमाजी न रहे, यानि वो साहिब औसाफ हिजाजी न रहे। तो ये बरगवान ने 86 साल बाद तुर्किया के दारुसल्तनत की नुमाइंदा मस्जिद खोली है, मस्जिद सूफिया, और ख़ुद उसमें अजान दी और नमाज पढ़ाई। पूरी दुनिया की तरफ से उन पर तहसीन और आफरीन के तराने गुलदस्ते। बेशक अल्लाह की मस्जिदें हैं, बहुत बड़ी बात है मस्जिद होना। आप और हम जब मस्जिद पहुँचते हैं खुदा ख़ास शुक्र करना चाहिए, इसलिए तो तहियतुल मस्जिद पढ़ी जाती है, इसलिए तो मकसद मस्जिद इबादत है। मस्जिद में पहले से जाना, देर तक रहना अच्छा समझा गया है। अबू तालिब मक्की की किताब कूतुल कुलूब, मतलब इसका ये नहीं है कि मस्जिदों के होते हुए दरगाह या आस्थानों पर जाना मना है, नहीं, उनके लिए दुआ तो कर सकते हैं ना। वो तो मोहताजी ने दुआ है, मौलाना लुत्फुल्ला के वालिद मौलाना अब्दुल हक शेखुल अजीज़ फतेहपुरी की कब्र पे लिखा है, मुर्दा दुआ था मोहताज, मुर्दा दुआ का मोहताज है। वअन्नहु लम्मा क़ामा अब्दुल्लाह, और बेशक जब खड़े होते हैं अल्लाह के ख़ास बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यदुहु अल्लाह को पुकारने के लिए, कादू यकूनून अलैहि लिबदा, करीब है कि मुशरिक उनके ऊपर लिपट जाए क्योंकि उनके तो मिजाज के ख़िलाफ़ हैं। कुल इन्नमा अदू रब्बी, आप फरमाइए मैं पुकारता हूँ रब को, वला उशरिकु बिही अहदा, शरीक नहीं ठहराऊँगा उसके साथ किसी को, ये मेरा साफ़ी अकीदा है पुख्ता मुसम्मम। कुल इन्नी ला अम्लिकु लकुम दर्रा वला रशदा, आप फरमाइए मैं नहीं इख्तियार रखता तुम्हारे लिए ज़रर हटाने का और नफ़ा पहुँचाने का। कुल इन्नी लयुजिरनी मिनल्लाह अहद, आप फरमाइए बेशक नहीं बचा सकते मुझे अल्लाह से कोई भी। अजार युजीरो माना बचाना, वह युजीरो वला युजारो अलैहि, या मुजीरो या मुजीरो या मुजीर, वलन अजिद मिन दूनिही मुल्तहदा, और न पा सकूँगा उसके अलावा कोई और बचने की जगह, इल्ला बलागम मिन अल्लाह, मगर खुदा का पैगाम पहुँचाना है, वह रिसालात ही और उसके पैगामात। हमें यासल्लाह व रसूलहु, जो इनकार करे या नाफरमानी करे अल्लाह और अल्लाह के रसूल की, फ़इन्न लहू नार जहन्नम, ऐसों के लिए जहन्नम के आगे, खालिदीन फ़ीहा अबदा, हमेशा उसमें रहेंगे। आओ मायू अदून, यहाँ तक कि जब ये देखेंगे जो अजाब इनसे वादा हुआ है, सयालमून मन अज़ा हनासर व अक़ल अदा, बस ये जान लेंगे कि कौन कमज़ोर है मददगार के एतबार से और तदाद के एतबार से। इंसान में दो ताकतें होती है, बाज़ अफराद इस कदर ज़ोरावर होते हैं कि वो जिस पल्ले में बैठते हैं वो गालिब आ जाता है, और बाज़ अफराद इतने ज़्यादा होते हैं कि उनके होते हुए किसी को शिकस्त शिकस्त नहीं मालूम होती। बटा दें पगड़ी को, पगड़ी ना हटाए। कुल इन अदरी अकरीब मातू अदू, आप फरमाइए
मैं नहीं जानता कि नज़दीक है वो अज़ाब जिसका तुमसे वादा है। अब यह जान रहू रबी अमदा, या उसको कर दे मेरा रब फासले से। असल में अज़ाब आता भी बहुकम इलाही है और बहकमत इलाही आता है। तो हुक्म इलाही हो चुका है और हिकमत इलाही मलहूज है, इसलिए अज़ाब के बारे में अम्बिया औलिया को कहा है कि आपका मनसब ही नहीं है। आपका मनसब पहुँचाना है, हमारा मकसद और मनसब उसके साथ हिसाब करना है। आलिमुल ग़ैब व ग़ैबदान है अल्लाह रब्बुल आलमीन, फला युज़हिरु अला ग़ैबी हाज़ा, नहीं इत्तला करता है ग़ैब पर किसी को। देखो ग़ैब माग़ाब अन ऐनै का, जो आंखों में नज़र नहीं आया, व इन काना मुबस्सरन फिल क़ल्ब, अगर जो दिल में ख्याल है। अल ग़ैब माग़ाब अन अल अय्युन, इब्न अब्बास कहते हैं मिक़बास में। तो खुदा से तो कोई चीज़ गैब नहीं, यानी अशिया आपस में एक दूसरे से गायब है। तीन चार चीज़ें हैं, एक है इम्बा बिल गैब, दूसरी है इत्तला बिल गैब, तीसरी है इजहार बिल गैब। ये इल्मुल गैब नहीं है, ये वही और इल्हाम के तुरुक है। और इल्मुल गैब के माने हैं जो किसी वसफ और किसी अदा से भी मखलूक उसका मुतसिफ ना हो सके। मौलाना मंजूर रोमानी ने इस पर बवारिकुल गैब लिखी थी, और फिर उस्ताद और शेख मुहक्किकुल असर मौलाना सरफराज खान ने इज़ालतुर रेअ व नक़ीद इल्मुल गैब लिखा, जो इंसाइक्लोपीडिया है इस मौजू पर। आलिमुल गैब वल्ला गैबदान है, फला युज़हिर वला गैबी अहदा, नहीं इत्तला देते गैब के बारे में किसी को। इल्ला मन इर्तज़ा मिन रसूल, मगर जो पसंदीदा पैगम्बर हो। फ़इन्नहु यसलुकु मिन बैन यदैहि व मिन खल्फिहि रसदा, बस चलते उसके आगे और पीछे पैरादार मलाइका अल्लाह ने मुकर्रर किए। चुनांचे सुनन कुबरा और बिल बेहकी वगैरह में है, अला इन्ना लिल्लाहि मलाइका सयाहीन, खुदा के फरिश्ते सयाहत करते हैं, उम्मत ने जहाँ कहीं दरूद पड़ा है गुलदस्ते की तरह पेश करते हैं। लियालमा, ताकि जान ले, अन कद अब लगो रिसालात रब्बिहिम, कि ये पैगंबर पहुंचा चुके हैं पैगामात रब के। पैगंबर का काम तो पहुंचाना है, पैगंबर का इससे क्या काम है कि मैं ये जानू न जानू। कुल सुबहान रब्बी हल कुंतु इल्ला बशर रसूला, आप फरमाइए ये काम तो मेरे रब का है, मैं तो बशरी पैगंबर हूँ। और कुल लो काना फिल अर्द मलाइका यमशून मुतमईनीन, अगर ज़मीन में फरिश्ते रहने सहने वाले होते, लनज़्ज़लना अलैहिम मिन अस्समाई मलकर रसूला, फिर आसमान से एक बशर और इंसान के बजाय मलक आता। लेकिन ऐसा तो नहीं है, यहाँ तो ज़रूरत खाकियों की है। उलमा ने मुनाज़रे की किताबों में इस पर बात की है कि इल्ला मन इर्तज़ा मिन रसूल, इस्तिस्ना मुनक़ति है या मुत्तसिल है। अगर इस्तिस्ना मुत्तसिल है तो फिर नया मज़मून शुरू हो गया। अहले हक यही कहते हैं कि इस्तिस्ना मुनक़ति है, और बरेलवी और दीगर अहले बिदअत कहते हैं कि इस्तिस्ना मुत्तसिल है, मतलब एक ग़ैब ही में से रसूलों को दिया जाता है। तो अव्वल जवाब नफ़ी है, दूसरे नफ़ी ये है कि उसमें इल्मुल ग़ैब नहीं कहते, उसको कहते हैं ज़ालिका मिन अम्बाइल ग़ैब नुहीहि इलैक, देखा। ये गैब की खबरें हैं, आपको हम बताते हैं। तो जब तक हमारे पास है तो इल्मुल ग़ैब है, जब तेरे पास आया तो इल्मुल वही है, अब वली के पास गया तो इल्मुल कशफ है, ज़रवली के पास गया तो इल्म तफसीर है। अगर फ़र्क मरातिब न कुनी ज़िंदगी,
ताकि जान ले कि बेशक अंबिया पहुंचा चुके हैं पैगामात अपने रब के, वो अहातत बिमा लदैहिम, और अल्लाह ने घेर लिए उनके हालात, हर चीज़ सेहत जिंदगी इज्जत खुशी आन बान सांस अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाथ कुदरत में, वाख्सवा कुल शैइन अददा, और वो गिन चुके हैं हर चीज़ को गिन गिन कर, कोई ऐसा निज़ाम नहीं है कि बदतर बेहतर है, खुद मालिक को भी पता नहीं कि कितना है कितना नहीं है। अब हाज अलकद्र नक्तफियो वलिल्लाहि अलहम्दु वलहु आखिरा अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्तग़फिरुकल्लाहुम्म व नसअलुकस्सलामा वल अफिया। अल्लाह ताला हम आजिज़ों का ये मुख्तसर दर्स कबूल फरमाए, पूरे आलम के लिए रोशनी हिदायत सरीका तरीक़ा तौहीद सुन्नत बनाए, बीमारों को सेहत शिफा दे, कोरोना को जल्दी ख़त्म करे, पाकिस्तान और दीगर मुल्कों में अमन आशुफ्ती का दौर दौरा फरमाए, हाज़िरीन उनके गायबीन सबको अल्लाह सेहत शिफा दे।